আমি আবার রিসিভ এসে আর এসে আর 1 মাস তারপরে রিসিভ এক মাসের এখন 1 ঘন্টা লাগবে ভাড়া আছে না चल दो ग्राम को भेज दिए थे गंगा चट्टी के नीचे है हाँ यार
सबको ऐसे ही कॉल करके दिखा रहे चाहिए भैया? हाँ चाहिए चाहिए। उस तरफ है भैरव बाबा और ये सामने केदार मंदिर, ये चोटी दिख रही है और ये है कैंपिंग टेंट और हमारा वाला कैंपिंग टेंट ये है। इसमें एक प्लग मिला है फ़ोन चार्ज करने का और एक लाइट और ये वॉशरूम है, ये येलो कलर के।